Question: What is the Okay. difference V and W sound? Okay, great. What's your name? Kumkum. Kumkum. Right. Kumkum Bhagye? No, sir. Okay, Kumkum only. Yeah. Okay, sorry. So Kumkum का क्वेश्चन है कि what is the difference between V and W? कि उसके साउंड में क्या फर्क होता है? कई बार लोग समझते हैं कि दोनों का साउंड सेम होता है, एक सा लगता है. कई बार यही कहना चाह रहे हैं. Exactly. Okay, great. Nice question. Thank you, Right. sir. Thank you very much for asking this question. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका और मैं आपको समझा देता हूँ. देखिए हमारे जो लेटर्स होते हैं वो वॉइस्ड और अनवॉइस्ड होते हैं. दो तरह के लेटर्स होते हैं और यहाँ पे जो वी और डब्ल्यू में हमने पूछा है दोनों ही वॉइस्ड हैं. वॉइस्ड अनवॉइस्ड होते क्या है लेटर्स किस तरह से वो मैं आगे बताऊंगा. फिलहाल मैं वी और डब्ल्यू यानी कुमकुम का जो क्वेश्चन है उसकी तरफ जाते हैं. राइट, मैं लिख लेता हूं वी एंड डब्ल्यू. वी का जो साउंड होता है जो आपका लिप होता है वो यहां से टच होता है यहाँ वाले टीथ पे आपके वी, और इसमें वाइब्रेट होता है आपका. जो जितने भी यानी वॉइस लेटर्स होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं. आप यहाँ पे लगा के टच कर सकते हैं, आपको वाइब्रेशन समझ में आएगी. वी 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 वी. जैसे मैं एक वर्ड अभी लिखूंगा और डब्ल्यू का बताते हैं तो तरीका पहले आपको. जब डब्ल्यू बोलेंगे तो उसको लिप्स को राउंड करेंगे वॉट, और वॉइस क्या होगी मोटी होती है डब्ल्यू की, वी की बारीक होती है. वॉट वॉट वॉट. और वी बोल रहा हूं मैं वॉट. मैंने वी से मतलब बोल के देखा ये है ना. वो ये मोटी हो रही है. जैसे अब मैं आगे लेके चलता हूँ थोड़ा सा. वी ओ टी ई और लिख लेता हूं मैं डब्ल्यू एच ए टी. इसको बोलेंगे सिंपल वॉट वॉट. इसको बोलेंगे वॉट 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 वॉट. इसको बोलेंगे वॉट. साउंड जो आएगा डब्ल्यू का मोटा आएगा. वॉट वॉट. और समझा देता हूं मैं आपको. जैसे आप एक वर्ड और बोलते हैं मोस्टली बहुत सारे लोग डब्ल्यू आई डबल एल. इसको हर कोई बोलता है विल. विल नहीं है है ना. अगर आपने विल बोला था फिर ये हो जाएगा वी आई डबल एल. ये विल है, ये है होल. होल समझ में आ रहा है. विल विल होल. समझ में आया? क्लियर हो रहा है? और एग्जांपल दो एक. चलो एक और एग्जांपल दे देता हूं आपको लास्ट. वी ए एस टी वास्ट है ना. इसको वास्ट भी बोलते हैं ऐसे और वेस्ट भी बोलते हैं. और डब्ल्यू ए एस टी ई इससे रिलेट कर लेते हैं. वी ए एस टी है ना वेस्ट वेस्ट. और उसको बोलूंगा डब्ल्यू ए एस टी ई वेस्ट वेस्ट ओवा ओवा वेस्ट. साउंड जो होगा मोटा, डब्ल्यू का मोटा और वी का बारीक. आई बिलीव कि आपको समझ में आएगा. और ये जैसे कि क्वेश्चन कुमकुम का था राइट, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के भी हो सकते हैं. प्रोनाउंसिएशन में मैंने देखा है मोस्टली आप लोगों की बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है प्रोनाउंसिएशन को लेकर. आपको बहुत अच्छी इंग्लिश बोलनी आती है, नो प्रॉब्लम एट ऑल, बट द प्रोनाउंसिएशन इज नॉट गुड. इफ यू डू नॉट हैव गुड प्रोनाउंसिएशन इसका मतलब कि आपकी चीजें सारी जीरो हो जाती हैं क्योंकि आपको लोग समझ नहीं पाते हैं. इफ यू रियली वांट टू इंप्रूव योर प्रोनाउंसिएशन सो just subscribe our channel and hit the bell icon. And thank you very much for listening to me. Best of luck. Jai Hind, Jai Bharat.